شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں چھوٹے بچوں اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ کے اس گھر میں ہم جمع ہیں اللہ کے گھر میں آنے والے بیٹھنے والوں کی اللہ میزبانی کرتے ہیں آپ اللہ کے گھر میں ہیں جنت کے باغیچوں میں آپ میوہ چن رہے ہیں اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اللہ کے فرشتے آپ کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں اللہ کے فرشتے ہوتے ہیں جہاں بھی اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہ بیٹھ جاتے ہیں اور مسجد میں بیٹھنے والا جب تک بیٹھا ہے اللہ کے فرشتوں کی دعاؤں کا مستحق ہوتا ہے اللہ کے فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں اللہم اغفر لہ اللہم ارحم یا اللہ اس بندے کی مغفرت فرما یا اللہ اس بندے پر رحم فرما اس سے بڑھ کر کیا چاہیے اس سے بڑھ کر ہم کو کیا چاہیے اللہ کے فرشتوں کی دعاؤں سے بڑھ کر کوئی اور چیز ہے کہ اللہ فرشتوں کی دعاؤں کو آپ کے حق میں قبول کریں گے ویسے آج کی رات بڑی مقدس رات ہے ہم لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کے لیے ہم یہاں جمع ہیں تو اس سلسلے میں سب سے پہلے آپ سے اور اسی طرح جو لوگ باہر ہیں ان تمام سے کہوں گا چاہے وہ نوجوان ہوں چاہے بوڑھے ہوں بچے ہوں چاہے وہ علم والے ہوں نادان ہوں سب سے کہوں گا کہ مسجد میں آ جائیں مسجد میں آ جائیں باہر گروپ نہ بنائیں یہ اللہ کو پسند نہیں اندر درس ہو رہا ہو آپ باہر گروپ بنائیں باہر چار لوگوں کو کھڑے کے بات کریں تو مطلب یہ ہوگا کہ آپ قرآن کے درس کو اہمیت نہیں دیتے نتھنگ تو آپ نے قرآن کے درس کو اہمیت نہیں دیا تو قرآن کو اہمیت نہیں دیا تو وہ قرآن جو رمضان کا مولانا ایسا کیجیے باہر جتنے بھی اندر آپ بلا لیجیے قرآن سے ان سے محبت ہے تو اندر آ جائیے بولیے نہیں تو کوئی بات نہیں ہاں تو قرآن سے آدمی کو محبت رکھنی چاہیے اور جب قرآن کا ذکر ہو رہا ہے تو آدمی اس میں بیٹھ جانا چاہیے تو سب سے پہلے جہاں تک اس رات کا تعلق ہے بڑی بابرکت رات ہے شب قدر کی تلاش میں ہم بیٹھے ہیں اور سب سے پہلے ہمارے دل و دماغ سے اس بات کو نکال دینا چاہیے کہ 27 نائٹ کو ہم نے جو خاص کر لیا ہے وہ بات غلط ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شب قدر کو آخری تاخراتوں میں تلاش کرو 21, 23, 25, 27, 29 اب اگر آپ ایک رات کو خاص کر لیں گے تو جتنے یہ نورانی چہرے دکھ رہے ہیں 29ویں تاخرات کو کیا ہوں گے دکھیں گے بولے ارے ہمیں جاگ لینا ہم نہ مل گئی تاخرات سے ایسے نہ بولیں گے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں آخری تاخراتوں میں شب قدر کو تلاش کرو میرے نبی کی بات سر اور آنکھوں پر ہم مانتے ہیں اور ایک رات کو ہم خاص نہیں کرتے ہیں 27ویں تاخرات پہلا زمانہ تھا جب حدیثیں معلوم نہیں ہوتی تھیں اور مسجدوں میں بوندی بڑھتی تھی قرآن ختم ہوتا تھا ابھی بھی لوگ کہتے ہیں تمہاری مسجدوں میں کیا بھی ملتا نہیں دوسری مسجدوں میں گئے تو کم از کم بوندی کا پوٹلا ملتا بولتا کہ ہمارے مسجدوں میں علم ملتا ہے ہماری مسجدوں میں توحید ملتا ہے ہمارے مسجدوں میں نجات کے راستے ملتے ہیں بوندی تو کھاتے رہتے ہیں کتنا کھائیں گے پہلے زمانے میں لوگ بغیر کھائے بھوکے مر جاتے تھے آج زیادہ کھا کے لوگ مر رہے ہیں ہاں زیادہ کھانے کے بعد پریشان ہاضمولا کھانا چلنا وہ پیپسی پینا کیا کی کرنا پیٹ میں پورا پریشان ایسے لوگ مر رہے ہیں تو یاکلون کما تاکل الانعام زیادہ کھانا یہ جانوروں کی عادت ہے
इसीलिए इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह ने कहा कि चंद चीज़ें ऐसी हैं जो आदमी को अल्लाह से गाफिल कर देती हैं। नंबर एक, ज़्यादा खाना। खाना अच्छी चीज़, कितना खाएंगे? मा यकुम नसुल बख, जितना आप खड़े होकर अल्लाह की इबादत कर सकें, जितनी आपकी पीठ मजबूत हो खाइए, कोई बात नहीं। जैसे कुरान मजीद की आयत भी हमने पढ़ा कि इशा की नमाज में इमाम साहब ने आयत पढ़ा कि अच्छी तरह खाओ, कुलो मिम्मा रज़क़कुम अल्लाहु हलालन तय्यिबा, जो भी हलाल चीज़ें अल्लाह ताला ने दी हैं उसमें से खाओ, कोई हरज नहीं। लेकिन इतना ना खाओ कि बस सो जाओ, ऐसा ना करो। इसी तरह कसरतुन नौम, ज़्यादा सोना भी आदमी के दिल को मुर्दा कर देता है। सोना अच्छी चीज़ है, जब आप सोएंगे तो आप फिर से नशात चुस्ती आपके अंदर आएगी, लेकिन ज़्यादा सोते हैं तो ये भी गलत है। वकसरतल मुखालफा, ज़्यादा फ्रेंडशिप करना, ये भी अल्लाह से भटका देने वाली चीज़ है। लोग बोलते हैं मेरे फॉलोअर्स 1 मिलियन हैं, फेसबुक में इतने हैं, ट्विटर में इतने हैं, इंस्टाग्राम में इतने हैं, कितने फॉलोअर्स हैं मालूम मेरे, लोग फ़ख्र करते नहीं। तो ये कसरतल मुखालफा, चाहे वो सोशल मीडिया में हो या मैं बाहर निकला तो हूँ घेर लेते के तलवा, कब तक घेरेंगे? दुनिया में है तक, उसके बाद कहाँ बाद अपनाते हैं, कब बाद अपनाते हैं, ये शुरू कर दो नहीं। तो दुनिया की ज़िंदगी, दुनिया की दोस्ती, ये कोई अहमियत वाली नहीं है। दोस्ती अच्छी होनी चाहिए जो अल्लाह ताला की तरफ आपको लाए, ऐसे दोस्त जो अल्लाह के इससे भटका कर आपको ले जाएँ। आप यहाँ बैठे हैं, कोई एक दोस्त आपको कॉल करता कि आप बैठे आप बुढ़े सर का बाहर आना रहे, उन्हें बाहर गया कि हो गया किस्सा ख़त्म, ऐसा लोग ले जाने वाले हैं। शैतान हैं, शयातीन अल इंसी वल जिन, अच्छे खासे बैठे को सुनते से लोग गुमराह करके बाहर ले चले। तो इसे क्या बोलना? दो पाँव वाला शैतान। तो अल्लाह ताला सबको हिदायत दे, अल्लाह ताला सबको अपनी हिफाजत में रखे। कसरतुल मुखालफा, ज़्यादा दोस्तों से मेल मिलाप, ये ज़्यादा दोस्ती ऐसी जो अल्लाह ताला से गाफिल कर दे, ये भी अच्छी बात नहीं। दोस्तों अजीज़ों, माँ और बहनों, हमारे पास इन मुबारक दिनों और रातों से बहुत कम वक्त रह गया है। अल्लाह ताला ने कहा जो कलाम हम सुन रहे हैं, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका, हमने क़ुरान को बरकत वाली रात में नाजिल किया है। ये बरकत वाली रातें हमसे ख़त्म हो रही, गिनती की चंद घड़ियां हैं, ख़त्म हो जाएंगी, हम ईद का चांद देख लेंगे तो फिर रमज़ान का महीना हमको रुलाता हुआ रुख्सत हो जाएगा। अब रमज़ान के महीने में किसने क्या हासिल किया अल्लाह ताला को पता है। गुज़श्ता तफसीर में हमने जब तरावी की तफसीर हम सुन रहे थे तो सूरत मुहम्मद तक हमने तफसीर सुनी। सूरत मुहम्मद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से एक सूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को लेकर खुद हिजरत करके मक्का छोड़कर मदीना आ गए, लेकिन यहाँ आने के बाद भी मक्के के लोगों ने चैन से आपको रहने नहीं दिया। क्या किया? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बायकॉट किया, यानी कोई चीज़ मदीना आती नहीं थी, मदीने में लोग ख़रीद नहीं सकते थे, कोई कारोबार मदीने में नहीं होता था। अब मदीने की आबादी बढ़ गई थी, मुहाजरीन अंसार, तो इस तरह सहाबा इकराम का हलका तंग होता गया। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जंग की इजाज़त दे दी, अब तक जंग की इजाज़त नहीं थी। अल्लाह ताला ने कहा फ़ाइदा लकीतुमु लदीन कफरू फ़ज़रबर रिक़ाब, जब तुम उन लोगों से मिलो जिन्होंने कुफ्र किया तो गर्दनें मार देना। अब मुसलमानों को काफिरों को कत्ल करने का हुक्म दिया, क्यों दिया गया? उन्होंने मुसलमानों को तंग किया तो उसके बदले में अल्लाह ताला ने यह हुक्म दिया। तो सूरत मुहम्मद में उसी का जिक्र है। तो आप देखेंगे कि मदीना आने के बाद मुसलमानों की काफिरों के साथ पहली जंग हुई, उस जंग का नाम क्या है? क्या है? जंग-ए-बद्र। जंग-ए-बद्र इसीलिए कहते हैं, सहाबा इकराम में किसी को बड़ा मर्तबे वाला बनाना बोले तो क्या बोलते? अरे इन्हों बद्री साहबी जी, क्या बोलते थे? इन्हों बद्री साहबी, बद्री साहबी बोले तो इन्हों बदर की जंग में
जैसे आप मस्जिद की कमेटी का, अरे नो कमेटी के मेंबर भी नो, तो उसे क्या ज़रा इज़्ज़त होता है, अरे मस्जिद की खिदमत कर रहा है, अल्लाह वाला है। तो वैसे वो ज़माने में सहाबा इकराम के दरमियान बड़ा मर्तबा बनाना, वो क्या बोलते थे, बदरी सहाबी है, बहुत मर्तबा, अरे बदर की जंग में शरीक हुए, पहली जंग। तो पहली जंग अल्लाह ताला ने इस जंग का इतना फ़ायदा किया कि काफिरों के 70 बड़े बड़े नंबर मारे गए, बड़े बड़े लोग क्या हुए उसमें। बड़ा मशहूर आदमी कौन मारा गया, अबू जहल भी ना, अबू जहल भी मारा गया और उकबा बिन अबी मुआयत मारा गया, बड़े बड़े लोग उस जंग में मारे गए। तो कहते हैं 70 आदमी एक गड़ा बड़ा गड़ा खोद कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी लाशें उसमें डाल दी। तो 70 आदमी मारे गए और उससे भी ज़्यादा 70 आदमी क़ैद हुए। अब क़ैदियों को क्या करें, देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसलूब देखिए क्या किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो लोग कॉम्पनसेशन देकर छूट गए छोड़ दिया, कुछ लोग पैसे उनके पास नहीं थे फिदिया देने के लिए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुमको पढ़ाने आता क्या, बोले हाँ पढ़ाने आता, हमारे 10-10 बच्चों को पढ़ाओ। यानी काफिरों से काम लिया कि वो मुसलमान बच्चों को क्या करें, पढ़ाएं। 10-10 बच्चों को हवाले किया, किसके हवाले किया, मक्के के वो लोग जो क़ैद हुए जंग वार प्रिजनर्स जिसे कहते हैं, उनसे ये काम लिया कि वो बच्चों को पढ़ाए। तो जब पढ़ा को मुकम्मल कर दिया, अच्छा जाओ तुम आज़ाद कर दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा काम लिया और बग़ैर मुआवजे के उन्हीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ दिया। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को एक क्राइटेरिया बताया। मैं जितने हमारे साथ राइट एंड लेफ़्ट बहुत सारे लोग हमारे सामने हैं, एक बात पूछता हूँ आपसे, कभी आपने सोचा होगा कि आज इस मुल्क में, इस मुल्क के बाहर पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान, चाइना और इधर हमारा कश्मीर इस मुल्क में और इसी तरह बहुत सारे ममालिक हैं, चलो हम चाइना की बात करते हैं, चाइना में ऐसे कुछ इलाके हैं जहाँ मुसलमान हैं, यगोर मुसलमानों की एक आबादी है, यगोर, ये यहाँ इतने वो लोग परेशान हैं उस हुकूमत से कि उनकी ज़िंदगी जहन्नम बन गई, मुसलमानों को तरह तरह की तकलीफ़ें दी जा रही हैं। कभी आप सोचते हैं मस्जिदों में इतने मुसलमान अल्लाह से दुआ करते हैं, दुनिया में काबितुल्ला में इमाम हरम रो रो कर आज के दिन दुआ करते हैं, ख़त्म कुरान के दिन दुआ करते हैं, अल्लाह ताला इन मुसलमानों की मदद क्यों नहीं करते हैं। कहीं मदद होती है, कहीं मदद नहीं होती है, कहीं मुसलमान मारे जाते हैं, पीटे जाते हैं, उनके दुकाना जलाए जाते हैं, उनकी औरतों की बेइज्जती की जाती है, उनको इक्का दुक्का मिलकर तन्हाई में ग्रुप बंदी में उनको मारा जाता है। तो कभी आपने सोचा होगा कि ऐसा क्यों होता है। हमारा अल्लाह बहुत ही ताकतवर है, अल्लाह ताला कहार है, अजीज़ है, जब्बार है, मुतकब्बिर है, लेकिन क्या वजह है कि फिर भी मुसलमान अल्लाह की ज़मीन पर मारे जाते हैं, अल्लाह की ज़मीन पर सताए जाते हैं। वो गरीब हैं, लाचार हैं, मजबूर हैं और फिर मोहताज हैं, ऐसा क्यों होता है। तो अल्लाह ताला ने एक उसूल आपके सामने बता दिया, ये कानून बता दिया, ये कानून पर चलोगे तो अल्लाह तुम्हारे साथ है, इस कानून से हटोगे अल्लाह तुम्हारे साथ नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने वो क्या कानून बताया, सूरह मुहम्मद आयत नंबर 7 अल्लाह ताला ने क्या कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम। आए वो लोग जो ईमान लाए हो, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। देखा कानून कैसा है, अगर हमें नमाज़ा नहीं पढ़ को, अल्लाह के रास्ते में ख़र्च नहीं कर को, हमें चाहते हम ना गली में इज्जत रहना, हमारे दुश्मन हमारे से डर को कांप जाना, ऐसा होगा, तुम्हें वन में जाले कहीं ना, तुम्हें अल्लाह को दिए तो अल्लाह तुम ना देता, अल्लाह ताला को तुम्हें सपोर्ट करे, अल्लाह ताला की दीन की सपोर्ट करे, अल्लाह ताला की सरबुलंदी के लिए कोशिश करे, अल्लाह ताला की इबादतों को बजा लाए, अल्लाह ताला के लिए कुर्बानियाँ दी तो अल्लाह तुमको देगा, जैसे अल्लाह ने सहाबा इकराम को दिया।
50 years, within 50 years, sahaba ikram ne idhar sin udhar se tashkhan, duniya ke bade hisse par sahaba ikram ne qabza kar liya. 50 saal ki muddat. Kitni muddat mein India ki fatah ho ke kitne saal ho gaye? Is mulk par musalmanon ne 1400 saal hukumat ki, lekin phir bhi aaj hamari halat kaisi hai, आज हम लोग कैसे जी रहे हैं इस मुल्क में. खैर, इस मुल्क की बात छोड़िए, फिर भी हम अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क में हम इज़्ज़त से हैं. अल्लाह ताला ने हमको इज़्ज़त दी, अल्लाह ने हमको इतना आराम और सुकून इस मुल्क में दिया है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह आज़ादी के साथ इबादतें कर सकते हैं, अल्लाह ताला की इबादतें कर सकते हैं. इस पर अल्लाह का शुक्र हमको करना चाहिए. लेकिन यहाँ ये बात बताई गई, इन तंसुरुल्लाह, अल्लाह की तुम मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा. अल्लाह की तुम्हें कैसा मदद कर सकते हैं? क्या भाई, अल्लाह की हमें मदद करना सो क्या? अल्लाह बड़ा नासिर, अल्लाह मदद करने वाला. अल्लाह से अल्लाह की हम क्या मदद करेंगे? अल्लाह के दीन की मदद करेंगे, अल्लाह के दीन पर खुद चलेंगे, अल्लाह के दीन की हिफाजत करेंगे, बिदातों से उस दीन को बचाए रखेंगे, तौहीद की आबियारी लोगों के दिलों में करेंगे. आपके घर में इस्लाम ज़िंदा रहेगा, आपके घर में सारे फजर की नमाज़ पढ़ेंगे, आपके घर से कुरान मजीद की तिलावत की आवाज़ आएगी, आपके बच्चे घर में कुरान पढ़ेंगे, बीवी कुरान पढ़ेगी, घर में दुआओं का इल्तिज़ाम रहेगा, घर में फहश और यानियत, बेहूदगी, गीबत, ये सारी बातें नहीं होंगी. तो मतलब है कि आपके घर में इस्लाम ज़िंदा है, आपके घर में हराम आमदनी नहीं आएगी, हराम पैसा नहीं आएगा, आपके घर में हलाल खाया जाएगा. मतलब ये कि आपके घर में इस्लाम ज़िंदा है. आपके घर में इस्लाम ज़िंदा है तो सारे मुआशरे में ज़िंदा है, सोसाइटी में ज़िंदा है, सारे मुल्क में इस्लाम ज़िंदा है. दोस्तों अज़ीज़ों, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, फिर अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करेगा. सहाबे इकराम की ज़िंदगियों में हमने देखा कि सहाबे इकराम कुरान पढ़ते थे तो फरिश्ते आ जाते थे कुरान सुनने के लिए. हाँ, कई हदीसें ऐसी हमारे पास आई. सहाबे इकराम के बारे में हमने पढ़ा कि काफिरों ने उनको कत्ल किया और उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ किया था कि अल्लाह मेरे मरने के बाद मेरी मैयत को इन काफिरों से बचाना. अल्लाह ताला बचाया, बारिश भेज दिया, पानी में लाश बह गई, शहद की मक्खियों ने उनकी लाशों की हिफाजत की. सहाबा इकराम की ज़िंदगियों में हमने देखा कि फरिश्तों ने उनका जनाजा उठाया. हाँ, ये सब अल्लाह ताला की तरफ से हुआ और रोज़ी रोटी में इतनी बरकत आई कि जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि वो उस मुट्ठी चावल, मुट्ठी आटे में जो रोटी पकी, 600 लोगों ने खाया. ये अल्लाह ताला का करम है, उसकी कुदरत की निशानियां हैं. इन तंसुरुल्लाह यंसुर, फिर अल्लाह ताला ने इस आयत में कहा अल्लाह तुम्हारे कदम जमा देगा, अल्लाह ताला तुम्हारे अंदर मजबूती देगा, तुम अपने इस्लाम पर जम कर चलोगे, काफिरों से फाजिरों से डरोगे नहीं. तो मैं हमारे बच्चों से कहता हूँ, आप और हम मुसलमान, हमको किसी से डरना नहीं है. लोग लेंगे तो क्या लेंगे, हमारी जान लेंगे, लेकिन जन्नत तो नहीं ले सकेंगे. आजीमत इसी को कहते हैं, हमको किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है. इन अल्लाह ताला ने कहा फला तखाफूहुम वखाफूनी इन कुंतुम मुमिनीन, उनसे मत डरो, अगर डरना है तो अल्लाह से डरो अगरचे तुम ईमान वाले. तो बच्चों से, नौजवानों से मुझे कहना है कि तुम और हम मुसलमान, मुसलमान किसी से डरता नहीं है सिवाय अल्लाह ताला की. वही ये बात इसमें बताई गई, जब तक हम दीन के खादिम हैं अल्लाह ताला हमारे लिए दुनिया और आखिरत की नेमतों से हमको मालामाल फरमा दे. उसके बाद सूरत मुहम्मद आयत नंबर 15 में अल्लाह ताला ने जन्नत के मनाजिर बताए. दोस्तों अजीज़ों, माँ और बहनों, हम जितने यहाँ बैठे हैं, क्यों बैठे हैं? हमको जन्नत मिल जाए. दुनिया की ज़िंदगी तो ऐसे वैसे गुजर गई. हाँ, हम में से कुछ लोग हैं जिनको अल्लाह ताला ने ख़ास घर दिया, कुछ ऐसे हैं किराए के घर से परेशान हैं,
मालिक के मकान से परेशान है, कब जाओ कब निकलो बोलता मालूम है। हाँ, कितने ज़्यादा आदमी रहते ना तुम्हारे घर में, ये बात। लेकिन जन्नत में सब नहीं रहेगा, अल्लाह ताला ख़ास आपको देंगे, आपका मकान ख़ास होगा, आपके सोफे, आपका लिबास, आपके सोने के कंगन, ये सब अल्लाह ताला आपको पहनाएंगे। अल्लाह ताला ने कहा मतलुल जन्नतिल्लती उइदल मुत्तकून। अल्लाह ताला कह रहे हैं, देखिए आयतों का तर्जुमा मैं पढ़ देता हूँ इसलिए कि ज़्यादा वक्त नहीं है। अल्लाह ताला के कलाम से बढ़कर कोई चीज़ दुनिया में नहीं। उस जन्नत का हाल जिसका वादा मुत्तकियों से किया जा रहा है, फीहा अनहारुम मिन माइन गैर आसिन, जन्नत में नहरें हैं, ऐसे नहरें हैं जिसका पानी, ऐसा पानी जो बिगड़ने वाला नहीं है, पानी ख़राब नहीं होता, ऐसी नहरें जन्नत में हैं जिसका पानी ख़राब नहीं होता। व अनहारुम मिन लबनि लम यतगैर ताअमुहु, और जन्नत में दूध की नहरें हैं। कैसे कैसी नहरें हैं? दूध की नहरें, माशाल्लाह माशाल्लाह दूध की नहरें हैं। दुनिया में बग़ैर मिलावट के दूध बहुत कम लोगों को नसीब होता है, नहीं? यहाँ तो पानी में दूध मिलाया जाता है कि दूध में पानी मिलाया जाता है? यहाँ कैसे मिलाया जाता है? पानी में दूध मिलाते हैं, दूध में पानी मिलाते हैं, कैसे मिलाते हैं? पानी में दूध मिलाते हैं। तो यहाँ की दूध की बात ही अलग है। हाँ, अल्लाह तबारक तआला नहारुम मिन लबनिल लम यतगैर ताअमु, जन्नत में ऐसी नहरें हैं जो दूध की नहरें हैं, लम यतगैर ताअमु, उसका टेस्ट नहीं बदलेगा। और फिर अल्लाह ताला ने कहा व अनहारुम मिन खमरिल लज्जतिल लिश्शारिबीन, और जन्नत में शराब की नहरें हैं, दुनिया की सड़ी शराब में पीते ही पूरे कपड़े निकाल डालने पड़े आपसे, वैसी शराब। खम्र, खम्र कहते हैं ओढ़नी को, खम्र किसे कहते हैं? ओढ़नी। ओढ़नी कहाँ पहनते? सर पर पहनते, नहीं? शराब पीते ही सर पर ओढ़नी पड़ जाता, माइंड को क्या होता? पर्दा पड़ जाता। अब उन्हें क्या करता उसे मालूम। अब समझ में आया खम्र किसे बोलते हैं? हाँ, खम्र, खा मीम रा, ओढ़नी। उसके अकल पर क्या हो जाता? पर्दा पड़ जाता। अब किसे बोलता क्या भी मालूम होता नहीं। हाँ, लेकिन ये अल्लाह तबारक व तआला जन्नत की जो शराब की बात कर रहे हैं, लज्जतिल लिश्शारिबीन, पीने वालों के लिए इसमें बहुत लज्जत है। व अनहारुम मिन असलिन मुसफ्फा, और जन्नत में ऐसी नहरें भी हैं जो शहद की हैं, हनी, शहद की नहरें हैं। क्या क्या नहरें हैं? खालिस पानी की नहरें बोले, दूध की नहरें बोले, शराब की नहरें बोले, और फिर शहद की नहरें बोले। और कहा वलहुम फीहा मिन कुल्लि समरात, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जन्नत में हर किस्म के फल, ऐसे ऐसे फ्रूट जो दुनिया में कभी आपने देखा नहीं होगा, देखा होगा तो लेने की हिम्मत नहीं होगी, ऐसे सारे फ्रूट वहाँ होंगे। और अल्लाह ताला कहते हैं, आगे कहा वमग़फिरतुन मिन रब्बिहिम, और सबसे बढ़कर मेरे रब की मग़फिरत उन्हीं मिलेगी। कमन हुवा खारिदुन फिन नार वसुकुमान हमीमन फक़त्ता मआहुम, एक तरफ ये लोग, दूसरी तरफ वो लोग जो जहन्नम में जाएंगे, उन्हीं खौलता हुआ पानी पिलाया जाएगा। अल्लाहु मुस्तान। अल्लाह ताला जितने बैठे हैं, जितने हमारी आवाज़ सुन रहे हैं, देख रहे हैं, अल्लाह ताला सबको जहन्नम से बचाए, आमीन। और कैसे? वो खौलता हुआ पानी जब पिएंगे, फ़क़त्ता अमआहुम, उनकी अंतड़ियाँ कट कट कर गिरेंगी। अल्लाह, ये बात किसकी है? अल्लाह की, अल्लाह की। कुरान की आयत में पढ़ रहा हूँ, फ़क़त्ता अमआहुम, उनकी अंतड़ियाँ उस खौलता हुआ पानी पीने से टुकड़े टुकड़े होकर पेट से निकल जाएंगे। अब हमारा इख्तियार है, आपको शहद की नहरें चाहिए, दूध की नहरें चाहिए, हाँ, और वो शुद्ध पाक पानी, साफ़ पानी की नहरें चाहिए, या वो खौलता हुआ पानी
जिससे अलियादु बिल्लाह पेट की अंतड़ियाँ कट कट कर नीचे गिरेंगी। आपका इख्तियार है, आपको मुझे फ़ैसला करना है हम किधर जाना चाहते हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको जिस तरह यहाँ जमा फरमाया है, जन्नत के मसनदों पर अल्लाह ताला मुझे और आपको जमा फरमाए, आमीन। उसके बाद सूरत मुहम्मद आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला ने कहा, या अय्युहल्लज़ीन आमनु अतीउल्लाह वअतीउर्रसूल वला तुबतिलू अअमालकुम। ऐ ईमान वालो, अल्लाह की मानो, अल्लाह के रसूल की मानो और अपने आमाल को गारत न करो, बातिल न करो। ज़िंदगी का कोई भी काम आप करना चाहें तो देखें शरीयत में है क्या, अल्लाह बोले क्या, अल्लाह रसूल बोले क्या, करो। नहीं, शरीयत में नहीं है, मुफ्ती साहब बोले, उन्हों पीर साहब बोले, करो नहीं। हमारे आमाल क्या हो जाएंगे, गारत हो जाएंगे। या तो कुरान में होना चाहिए या तो हदीस में होना चाहिए। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने एक वार्निंग दी है, एक कॉशन दिया है। किसे? वो लोगों को जो पैसे गिन गिन को जेबा में रख लेते, हर गिज निकाल दें, जान जाए और बोला ना, पर सुनिए, जान जाए और दमड़ी ना जाए, चमड़ी जाए और दमड़ी ना जाए। क्या करते हैं, पूरा गिन गिन को। अल्लाह ताला ने कुरान में कहा, जमा मालं वअद्दा, माल को जमा किया और उसे गिन गिन के रखा। जेब कहाँ से लाता आदमी? पेट के ऊपर, पेट के ऊपर जेब से लाते हैं। तुम्हारा जेब कहाँ है? कहाँ है वो? दिल के ऊपर, यहाँ से लाता जेब का। तो पैसे कहाँ रहना? यहाँ रहना, यहाँ भी जरा साइड में से लाते, नहीं से लाता ऊपर, यहाँ से ला, वो ज़्यादा रहता, ज़रा ज़्यादा रहता, पीछे इधर उधर से लाते हैं। लेकिन कॉमन कहाँ से लाता? यहाँ से लाता। कितनी एहतियात से पैसे को रखता। नहीं, अल्लाह तबारक व तआला एक कॉशन देते हुए कहते हैं, أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله। सुनो, तुम वो लोग हो कि बुलाए जाते हो कि अल्लाह की राह में खर्च करो। आपको बोला जाता, भाई आज मदरसे का चंदा है, आज फलां का चंदा है, तुम्हें अल्लाह के रास्ते में दो। فمنكم من يبخل, तुम में से कुछ लोग हैं जो बखीली करते हैं। क्या करते हैं? देते नहीं, बोला नहीं बा, मैं ही देता नहीं बा, कहता फमी, कुछ लोग हैं जो बखीली करते हैं। अल्लाह ने कहा, वमन यबखल फइन्नमा यबखलु अन नफ्से, जो बखीली करता है दर हकीकत में वो अपने आप ही के लिए बखीली करता है। बखीली बोले तो हमें क्या बोलते हैं हमारे लैंग्वेज में बेटा? कंजूस, मक्खी चूस बोलते हैं, हाँ कंजूस। तो कहा कि कुछ लोग ऐसे बखीली करते हैं, बखीली करने वाले अपने आप के लिए बखीली करते हैं। और अल्लाह ने साफ कह दिया कि कहीं अल्लाह के दीन के लिए पैसा मांगा जा रहा है तो आपके दिल में ये ख्याल ना आए कि अल्लाह ताला हमारा मोहताज है, अल्लाह ताला को हमारे पैसों की ज़रूरत है। अल्लाह ने उसका जवाब देते हुए कहा, वल्लाहु अल-गनी व अंतुमुल फुकरा, अल्लाह बेपरवाह है और तुम मोहताज हो, अल्लाह को तुम्हारे पैसों की ज़रूरत नहीं। तुम पैसे देते हो तो इसमें तुम्हारा फ़ायदा है, अल्लाह बड़ा चढ़ा के तुम गोया अपना पैसा अल्लाह के रास्ते में इन्वेस्ट करते हो। नहीं दोगे कोई बात नहीं, अल्लाह को तुम्हारे पैसों की ज़रूरत नहीं। वल्लाहु अल-गनी, अल्लाह ताला बड़ा बेपरवाह है, अल्लाह बड़ा मालदार है। व अंतुमुल फुकरा, और तुम फ़कीर हो। तुम कितने बड़े मिलियनर हो, बिलियनर हो, लेकिन अल्लाह के लैंग्वेज में तुम क्या हो? फ़कीर। और साथ साथ अल्लाह ताला ने भी कह दिया, व इन ततवल्लौ, अगर तुम अल्लाह के राह में खर्च नहीं करोगे, यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, अल्लाह तुमको उठा लेगा, तुम्हारी एक जगह एक और कौम को लाएगा, वो तुम्हारी जैसे नहीं होंगे, वो अल्लाह के राह में खर्च करे। जब कभी अल्लाह के राह में खर्च करने के लिए बुलाया जाए तो आप दीजिए जितना दे सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है, आप इतना ही दें, आपकी ताकत के मुताबिक जितना दे सकते हैं आप अल्लाह के रास्ते में खर्च करें। उसके बाद एक और सूरत हमारे साथ है, सूरतुल फतह।
कौन सी सूरत? फतह। फतह के माने हैं विक्टोरी, विक्टोरी। इसमें फतह मुबीन, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना। हम जानते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आने के 6 साल के बाद, मदीना आए, मक्का छोड़कर मदीना आए, 6 साल के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा। आप लोग भी ख्वाब देखते हैं? नहीं देखते हैं? अभी तो रमज़ान में फजर के बाद सो जाते हैं ना, अब रात को जब को अच्छे अच्छे ख्वाब आते। क्या क्या कि ख्वाब? हाँ नहीं सो तो सोते ना, हमें फजर के बाद नमाज़ पढ़ के जरिए तो सोते होंगे, 2-3 घंटे तो सोते होंगे, तो अच्छे अच्छे ख्वाब पढ़ते नहीं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा। नबियों का ख्वाब सच्चा होता है। नबियों का ख्वाब क्या होता है? सच्चा होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा कि आप एहराम पहनकर उमरे के लिए जा रहे हैं, मदीने में हैं लेकिन ख्वाब देखा कि एहराम पहने हैं, उमरे के लिए जा रहे हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के से, मुसलमानों को मक्के से मदीना आए हुए 6 साल हो गए थे। मक्के की गलियां याद आ रही थी, मक्के की वो पहाड़ याद आ रहे थे, काबितुल्ला का वो सहन याद आ रहा था। मुसलमान तड़प रहे थे कि काबितुल्ला को देखें, बैतुल हराम, मस्जिद हराम को देखें। आप भी कभी ख्वाब में देखते होंगे कि आप भी उमरे के लिए चले गए हैं, हाँ सफ़ा मरवा पे सही कर रहे हैं, हाँ तो ये ख्वाब में भी उनको नसीब होता है जो इस बात की नीयत रखते हैं। जिनको एहसास ही नहीं है उनको क्या भी नहीं होता। जिनको एहसास है, दिल में तड़प है, या अल्लाह इतने पैसे दे कि मैं उमरा करूं, तो ज़रूर अल्लाह ताला उनको क्या करेगा, वो मौका देगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ख्वाब में देखा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमरे पर जाने का ऐलान कर दिया, बोला कि मैं उमरे पर जा रहा हूँ। जैसे ही नबी का ऐलान हुआ, 1400 सहाबा तैयार हो, बोले कि अल्लाह के नबी जब आप जा रहे हैं तो हम भी आपके साथ चलते हैं। अच्छा मौका ही नहीं, अल्लाह के नबी के साथ उमरा। हाँ ज़रा उमरा वाले क्या करते हैं, कौन सी तो मौल साहब को लेकर जाकर मौल साहब का नाम भी दे देते हैं, अच्छा ये शेख साहब भी आपके साथ उमरे पे आएंगे। अब लोग बोलते हैं शेख साहब हैं तो ज़रा हम ना क्या करना कैसा करना सब बोलेंगे बताएँगे। लेकिन सहाबा इकराम इस बात की तमन्ना में थे, ख्वाहिश में थे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारा उमरा हो जाए। तो मक्का पहुँचे, मक्के के करीब पहुँचे तो मक्के वालों ने मक्के में दाखिल होने की इजाज़त नहीं, मक्के में काफिर थे, अभी मक्का फतह नहीं हुआ था। तो मक्के के लोगों ने कहा कि आप मक्के में दाखिल नहीं हो सकते। क्या एहसासात सहाबा कराएंगे, दे उमरा एहराम बन के निकले हैं, हाँ जानवर साथ हैं और ज़र्रा दूर गए तो मक्के में दाखिल हो जाते हैं लेकिन मक्के वाले आने नहीं दे रहे। ऐसा कभी आपकी ज़िंदगी में भी आता है? आप एक सोच कर एक काम करना चाहते हैं लेकिन सामने वाले रोक देते हैं, तो वैसे वक्त आपका रिएक्शन क्या होना चाहिए? मेरे नबी को देखिए, बड़ा ही सब्र किया। उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तैयार किया कि मक्का जाओ, मक्के वालों से बात करो, देखो कुछ मानते हैं कि नहीं मानते हैं। उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्का गए। मक्का जाने के बाद ऐसा था कि उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जामिउल कुरान कामिलुल हया वल ईमान उस्मान इब्न अफ्फान रज़ी अल्लाह अन्हु, उनकी एक और बीवी मक्के में भी थी, मक्के में भी उनका घर था। अब जब वो मक्का पहुँचे तो मक्के में उनकी दावतें शुरू हो गए, उन्होंने बुलाए दावत को, इन्होंने बुलाए दावत को। उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसमें हैं और किसी ने कहा कि उस्मान जब आप मक्का आ ही गए हैं तो उमरा कर लें, तो उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया कि नहीं, मेरे नबी जब तक नहीं करेंगे मैं उमरा नहीं करूँगा। अब उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्का गए हुए ज़्यादा देर हो गया, सहाबा और अल्लाह के रसूल मक्के के बाहर परेशान, और एक ऐसी बात भी उड़ गई कि उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कत्ल कर दिए गए। उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्के में कैसे हैं, हाँ दावतों में हैं लेकिन इन लोगों को नहीं मान। तो उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्के में माशाल्लाह आज उनके घर दावत हो रही, उनके घर दावत हो रही उसमें हैं, और यहाँ सहाबा इकराम में बात है कि उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कत्ल कर दिए गए। उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुर रिज़वान एक दरख्त के नीचे बैत ली, कहा मेरा हाथ रखा और सारे सहाबा ने अपने हाथ रखा
कि अगर उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कत्ल कर दिए गए हैं तो हम सब उनके कत्ल का बदला लेंगे। तो उसको कहते हैं बैत, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ली, बैत और रिदवान। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत कोशिश किया कि मक्के वाले मान लें, लेकिन मानने को तैयार नहीं। मुख्तलिफ लोग आते रहे, सुलह सफाई की बातें होती रहीं। बाद में सुहैल इब्न अम्र आए, उन्होंने भी बात की। और जब सुहैल इब्न अम्र, जो मुसलमान नहीं थे, मक्के वालों की तरफ से आए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सुहैल आए हैं, अब मामला सहल हो जाएगा। क्या मतलब सहल के माने क्या? ईजी, क्या आसान। देखें, नाम से भी आप अच्छा ये ले सकते हैं। क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिया ना कि आप सुहैल आए हैं, मामला क्या हो जाएगा? आसान हो जाएगा। तो उन्होंने आने के बाद वो ये लिखा, पूरा बताया कि देखिए थोड़ी बातें हम लिखते हैं, उसी के मुताबिक हम फैसला करें। पहली बात उन्होंने लिखी कि आप लोग इस साल मक्के में दाखिल नहीं होंगे, वापस चले जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मान लिया, बोला ठीक है, हम लोग वापस चले जाएंगे। आइंदा साल जब आएंगे तो आपके पास तलवारें होंगी और वो तलवार भी केस में रहेंगी, ओपन नहीं रहेंगी। और ये भी अल्लाह के ये कहा, बहुत लंबी तफसील है, उतना टाइम हमारे पास नहीं है, कहा कि अगर मक्के वालों की तरफ से कोई मुसलमान होकर मदीना आ जाए तो मदीने वाले उसे रिटर्न कर देंगे। अगर मदीने से कोई मुसलमान काफिर होकर मक्का जाएगा तो मक्के वाले वापस नहीं करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे भी मान लिया। तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बड़ा अफसोस हुआ। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया कि अल्लाह के नबी, क्या आप अल्लाह के सच्चे रसूल नहीं हैं? हम लोग जब काफिर थे तो ये ज़िल्लत बर्दाश्त नहीं करते थे, अब क्यों ज़िल्लत बर्दाश्त करें? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि उमर, तुम ज़रा सब्र करो। तो अल्लाह ताला ने यह आयत नाज़िल फरमाई, इन्ना फतहना लक फतहम मुबीना लियगफिर लक अल्लाहु मा तक़द्दम। अल्लाह ताला ने फतह मुबीन उसे करार दिया, इसी को सुलह हुदैबिया कहते हैं। तो ऐसा हुआ कि ये तो 6 सन हिजरी में हुआ था, 6 सन हिजरी में ये बातें हुई थी। तो दुश्मन से एक मुआहदा हो गया, तो 1 साल के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और एक दुश्मन खैबर पर हमला करके सारा खैबर अपने अंडर में कर लिया। और जब और 1 साल 8 सन हिजरी आया, तो जो मुआहदा काफिरों से हुआ था वो मुआहदा ख़त्म हो गया उनकी गलती की वजह से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह कर लिया। 8 सन हिजरी में सारा मक्का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंडर में आ गया। तो कहते हैं 9 सन हिजरी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर तबूक की तरफ, रोम से लड़ने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर रवाना हुए। तो ये सारी बातें सूरह फतह में बता दी गई हैं। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जो ख्वाब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा था, वो ख्वाब बिल्कुल सच्चा हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का फतह हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का आए, कई दिन मक्के में रहे, और मक्के के अंदर जो बुत थे उन बुतों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औंधे मुंह गिराया। जा अल हक व ज़हक अल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबे की जो चाबी थी, एक मुसलमान के पास तो नहीं थी, काफिर के पास थी। तो एक बात मैं, आप जितने मेरे साथ हैं, अगर आप माशाल्लाह मेरे साथ हैं, तो एक बात आपको सुनाऊँ। अबू सुफियान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में दाखिल हो रहे थे, तो तभी अबू सुफियान मुसलमान हुए। अबू सुफियान बड़े आदमी थे, उनकी एक ख्वाहिश थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में दाखिल होने से पहले एक ऐलान किया, बोला कि देखो, अबू सुफियान के घर में जो चला जाए उसे हम कत्ल नहीं करेंगे, काबतुल्लाह में जो चला जाए उसे हम कत्ल नहीं करेंगे, अपना वेपन्स हथियार जो फेंक दे उसे हम कत्ल नहीं करेंगे। तो अबू सुफियान ने जब ये सुना कि काबतुल्लाह में जाने वाले को कत्ल नहीं, मेरे घर में आने वाले को कत्ल नहीं, तो अबू सुफियान उनका दिल और सीना क्या हो गया, बड़ा हो गया। बोला अल्लाह के रसूल कितना बड़ा मर्तबा मुझे दे दिए। तो मालूम क्या होता है, कभी सामने वाले आदमी की तबीयत का भी क्या करना पड़ता है, एक एक लोगों की एक एक तबीयत होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, उनकी तबीयत का भी क्या करते थे, ख्याल करते थे।
کچھ لوگ ایسے تھے جن کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیا کہ اگر وہ کعبے کا پردہ بھی پکڑ کر اللہ سے معافی مانگ رہے ہوں تو تب بھی ان کو قتل کرو۔ کچھ ایسے لوگ تھے جن کے بارے میں اللہ کے نبی سے حکم دیا، جنہوں نے بہت تکلیف اللہ کے نبی کو دی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں پر بہتان لگایا تھا، ویسے ایک دو تین آدمی تھے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب سچا ہوا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جن کے پاس کعبے کی چابی تھی، عثمان بن طلحہ، ان کو بلایا کہ بلایا کہ کعبہ کھولو۔ وہ آئے، کعبہ کھولا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے کے اندر جا کر کعبے کو صاف کیا، جو بت وہاں تھے ان بتوں کو اوندھا منہ گرایا، اور پھر اندر جا کر دو رکعت نماز پڑھا، اور باہر جب نکلے تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، آ کر کہا اللہ کے نبی، حاجیوں کو پانی پلانے کی ذمہ داری ہماری ہے، یہ کعبے کی کیلی بھی ہم نہ دے ڈالے تو اچھا رنگا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولے، نہیں، یہ کعبے کی چابی آج تک کس کے پاس ہے؟ عثمان بن طلحہ کے پاس۔ تو گرچہ کہ وہ کافر ہیں، بعد میں مسلمان ہو جائیں گے، یا مسلمان، یا اسی کو کہا کہ یہ چیز تمہارے پاس رہے گی ہاں کب تک؟ قیامت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ امانت انہی کو کیا کیا، واپس لوٹا دیا۔ جو ذمہ داری جس کی ہے اسے کیا کریں گے، وہ ذمہ داری اسی کو لوٹا۔ اللہ کے نبی کی یہ مثال، ایسا نہیں ہمیں پاور میں ہی ہم جسے چاہے دے ڈال سکتے ہیں، ویسا نہیں، اللہ نے وہ اعزاز ان کو دیا ہے، وہ اعزاز کیا کرنا، ان کے حوالے کرنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حوالے کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خواب سچا ہوا۔ اس کے بعد ہمارے ساتھ اسی میں بہت ساری باتیں ہیں، سورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے ایک بات بتائی ہے، والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق، وہی اللہ تعالیٰ ہے جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا دین دے کر بھیجا ہے۔ سارے لوگ غور سے سنیں، اللہ تعالیٰ کا یہ دین کمزوروں، بزدلوں، احمقوں، نادانوں کا دین نہیں ہے، اسلام ان لوگوں کا دین ہے جو دنیا میں شان و شوکت کے ساتھ جینا چاہتے ہیں، بزدل لوگوں کا دین اسلام نہیں، ایسے لوگوں کا دین اسلام نہیں ہے جو دو ٹکوں پر بیچ دیں اپنے آپ کو، اپنے ایمان کو بیچ دیں، اپنے ایمان کا سودا کر لیں، ایسے لوگوں کا دین اسلام نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، اسلام سارے دینوں پر غالب ہے، اسلام سے بڑھ کر دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے، مسلمانوں سے بڑھ کر کوئی باعزت قوم دنیا میں نہیں، سب سے باعزت قوم مسلمان ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ ہماری خطاؤں لغزشوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہم کو آزما رہا ہے، ورنہ دنیا میں ہم کو ڈیفیٹ کرنے والا، ہم کو شکست دینے والا، ہم کو ہرانے والا کوئی نہیں، کوئی نہیں ہے۔ اور اس یہ قرآن کی آیتیں کہتی ہیں کہ ایک مسلمان کئی کافروں پر بھاری۔ اللہ اللہ، آپ اپنے دل میں کبھی احساس نہ کریں کہ ہم مسلمان کمزور ہیں۔ فلا ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، اللہ تعالیٰ نے کہا ولا تہنوا، کمزور نہیں ہونا، ولا تحزنوا، غمگین نہ ہونا، وانتم الاعلون، تم ہی سب سے بلند ہو، ان کنتم مؤمنین، بشرطے کہ تم مومن ہو، تمہارے اندر ایمان کی دولت ہے تو تم بہت سر بلند ہو، تمہیں کوئی کچھ نہیں کر سکتا، تمہیں کوئی دنیا سے مٹا نہیں سکتا۔ بس یہ سب کتنے لوگ ایسے آتے رہ گئے، چلے گئے، فرعون نے بھی یہی تو کہا تھا، اللہ نے فرعون کو بحر قلزم میں ڈبو دیا۔ ہاں، تو دنیا میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ کے ان بندوں سے بڑھ کر ہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے بتایا، لیکن ایک بات اللہ تعالیٰ نے یہاں کہہ دی کہ صحابہ اکرام کے اندر جو کوالٹیز ہے وہ کوالٹی آپ کے اندر آنا چاہیے۔ اللہ نے کہا محمد رسول اللہ، محمد کون ہے؟ محمد کون ہے؟ اللہ کے رسول ہیں، محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں، والذین معہ، اور وہ لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، اشداء علی الکفار، کافروں پر بڑے سخت ہیں، ہر کافر پر نہیں، جو
जो काफिर तुम्हारे दीन और जान के दुश्मन हैं उन पर सख्त, जो काफिर तुमको नुकसान नहीं पहुंचाते उनसे तुम्हें कोई अदावत नहीं होनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के से मदीना हिजरत करके आते वक्त जो गाइड बनाया था वो कौन था? बुदैल बिन वरका। कौन थे वो? काफिर थे। मक्के से मदीना आते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस गाइड को लेकर आ रहे वो कौन थे? काफिर थे। ला यन्हाकुमुल्लाहु अनिल लदीन लम युकातिलूकुम फिद्दीन वलम युखरिजूकुम मिन दियारिकुम अन तबर्रूहुम वतुक्सितु इलैहिम। जो लोग तुम्हें मुल्क से निकालने की तगदो नहीं करते, तुमसे दुश्मनी नहीं करते, तुम उनके साथ अच्छा कर सकते, अच्छा सलूक कर सकते। रुहमाउ बैनहुम, सहाबे किराम आपस में एक दूसरे के लिए बड़े शफीक हैं, बड़े मेहरबान हैं। जितने हम यहाँ बैठे हैं, हमारे दिल एक दूसरे से क्या होनी चाहिए? बहुत नरम दिल होनी चाहिए एक दूसरे के लिए। हम इसलिए कि ये भी मुसलमान मैं भी मुसलमान, उसके लिए आप अच्छा चाहें, आप अच्छा खाते हैं तो उसको भी अच्छा खिलाने की कोशिश करें, आप सुख चैन से जी रहे हैं तो उसको भी सुख चैन से जीने दें। यही बात अल्लाह ताला ने बताई। उसके बाद एक और सूरत हमारे साथ है, सूरतुल हुजरात बोले तो क्या? हुजरात कमरे, छोटे छोटे कमरे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ज़रलोगा यमन से कौन की मुसलमान होकर आए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में हैं, तो बड़े आदमी को, हाफिज़ साहब को, शेख को, या ये तो मामूली लोग हैं, अल्लाह के नबी को खिताब करने का एक अंदाज़ होता है। तो ये लोग, इन लोगों को मालूम नहीं था, घर के बाहर कर दो, मोहम्मद बाहर आओ जी, ऐसी सुभान अल्लाह, क्या बोले, नाम लेकर क्या करें? अल्लाह ताला को बड़ा गुस्सा आया, बोला अल्लाह नबी को जब बुला रहे हो तो ऐसा नाम लेकर मत बुलाओ। बोले या रसूलुल्लाह आप आएं हम बाहर आने का हुक्म उनको न दें। कहा कि रसूलुल्लाह को जब बुलाते हैं तो अदब से बुलाएं। इसीलिए कहते हैं आज नबी ज़िंदा नहीं है लेकिन नबी की ये मजलिस है तो उसमें अदब से बैठें, ये भी सवाब करते हैं। नबी की मजलिस में नबी की बातें सुनने के लिए बेअदबी से कोई बैठता है तो ये भी गलत। तो यही बातें इसमें बताई गई कि नबी के साथ कैसे पेश आनी चाहिए। या अय्युहल लदीन आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फौक़ सौतिन नबी, ऐ ईमान वालो नबी के आवाज़ से अपनी आवाज़ मत बढ़ाओ। नबी जब बात कर रहे हों सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके मुकाबले में अपनी आवाज़ न बढ़ाओ। वला तजहरु लहू बिलकौल कजहरि बादिकुम लिबादिन अन तहबत अमालुकुम अंतुम ला तशऊरून, और ज़ोर ज़ोर से नबी के सामने बात न करो। कभी ऐसा हो गया था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई बात आई तो अबू बकर और उमर और दूसरे सहाबा ज़रा ज़ोर से बात करने लगे, तो कहा कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे सारे आमाल अल्लाह ताला डिलीट कर दे। डिलीट मानो कंट्रोल आल डिलीट, नहीं तो क्या होता, डस्टबिन में भी नहीं जाता हो, डायरेक्ट क्या हो जाता, पूरा डिलीट हो जाता। कहा कि हो सकता है अल्लाह ताला हमारे सारे आमाल क्या करे, डिलीट ना कर दे, सारे आमाल मालूम भी नहीं, ज़िंदगी भर करे सो नमाज़ा सजदे रोज़े ज़का सब ख़त्म, वेट आ गया। बोला ऐसा हो सकता है, फॉर्मेट पूरा फॉर्मेट हो गया। हाँ अच्छा, إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى। अल्लाह के नबी सल्लम के सामने जो लोग आहिस्ता आवाज़ से बात करते हैं ये वो लोग हैं जिनको अल्लाह ताला ने चुन लिया है तकवे के लिए। अच्छा उसके बाद एक और बात इसमें बताई गई, إن الذين ينادونك من وراء الحجرات, वो लोग जो आपके कमरों से बाहर आपको पुकार रहे हैं उसमें से अक्सर लोग अक़ल वाले नहीं। तो अल्लाह के नबी सल्लम के अहादीस पढ़ने और अल्लाह के नबी सल्लम से ये करने का एक तरीक़ा होता है। उसके बाद सारे भाइयों से मैं कहता हूँ अल्लाह ताला की आयतें देखिए कैसे हैं कि हमारी हालत क्या है। यहूदियाँ एक बात बोलते थे, यहूदियों के बारे में एक बात अल्लाह ताला ने कहा, समाउन अलिल कदिब अक्कालून अलिस्सुह। यहूदी ऐसे हैं
जो झूठी बातों को ज़्यादा सुनते हैं। आजकल आप पेपर पढ़ते हैं, इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तो इसमें क्या होता, न्यूज़ आती, अच्छी न्यूज़ पेपर कभी भी नहीं देता, कहा तो भी या तुम्हें अंगार लगा जलया या तो मर्डर हुआ, फर्स्ट पेपर को देता, लोग आप पढ़ने वाले वोच पढ़ते। तो इंसानों की तबीयत क्या है, बुरी चीज़ जल्दी सुनना, अच्छी चीज़ नहीं सुनते। तो अल्लाह ताला ने एक उसूल हमको बताया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इन जाअकुम फासिक, अगर कोई आदमी तुम्हारे पास एक न्यूज़ लेकर आता है तो उसकी तहकीक करो, इन्हों बोलते हैं सो सही क्या, फतबैन, उसके बाद तुम्हें क्या, तुम्हें एक्शन दे, क्या कि इन्हों बोले मैं मान लिया, ऐसा नहीं करो। सामने वाला बोलने वाला कैसा भी रहा, तुम्हें पहले उस बात की क्या करो, तहकीक कर लो, इन्हों सही बोलते हैं क्या, क्या भी लोग सब बोले से सुन लिया, अल्लाह दो काना दिया ना, उसके बाद तुम्हें नहीं सुन को चलते गए, ऐसा नहीं। कुरान ने कहा कि हर बात की तहकीक कर। उसके बाद अल्लाह तबारक तआला ने एक बात बताया कि अगर तुम्हारे मुसलमान भाइयों में दो आदमी लड़ जाएं तो तुम क्या करो, उनकी सुलह सफाई का, फसुलहु खैर, सुलह सफाई करना अच्छा है। आज हमारे पास क्या होता, जितने मेरे साथ बैठे हैं सबसे कहूँगा अल्लाह अल्लाह, आज मुसलमानों का आलमिया क्या है, क्या प्रॉब्लम आए तो सीधा जीतरी चल जाना, नहीं तो माइक पुलिस स्टेशन का। अरे कुरान बोलता अफहुक्मल जाहिलियति यबगून, अरे इन लोगों को आप अगर जज बनाएंगे, फैसला करने वाले बनाएंगे तो काफिर हो जाएंगे। अरे तुम्हारे पास आलिमा हैं, मस्जिद के बड़े हैं, कमेटियां हैं, क्या भी मामला ज़िंदगी का है वहाँ बैठ को हल कर लो ना, वहाँ बैठ के मामला तस्बीह कर लो। हाँ वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह फ़ौलाइका हुमुल काफिरून, जो लोग अल्लाह ताला के हुक्म को नहीं मानते हैं वो काफिर हैं। ज़िंदगी का काई मामला आया, दुकान के झगड़े आ गए, जायदाद के झगड़े आए, सीधा जाकर गाड़ी कहाँ रुक दी, वो जीतरी करें, नहीं तो माँ माँ यहाँ क्या कह रहा हूँ। हाँ तो इन लोगों को कुरान की आयतें पढ़ के सुनाना चाहिए, भाई हम मुसलमान हैं, कुरान का ये हुक्म है, कुरान एक दम, जहाँ तक हो सके आप अपने आप में बैठ कर क्या कर लें, इसको इस मसले को हल कर लें। अब नहीं मानते हैं, बात उससे आगे बढ़ जाती है तो फिर उसका सहारा लें, जहाँ तक हो सके मामला बन सकता है, चाहे वो मुआशरती मामला हो, ज़िंदगी का मामला हो, दुकान का मामला हो, कारोबार का मामला हो, महल्ले का मामला हो, अपने लोगों में उसे हल कर लें। यही बात अल्लाह ताला ने कही, فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ। क्यों अल्लाह ने कहा, إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةٌ, मोमिन आपस में भाई भाई, आप मानते कि नहीं मानते, हम लोग सब आपस में क्या हैं, भाई भाई हैं। भाई एक भाई को ले जाकर ज़ालिमों के हवाले क्यों करेगा, वो अपना मामला खुद सुलझाएगा। वत्तकुल्लाहा लअल्लकुम तुरहमून, अल्लाह ताला से डरो, चाहे अल्लाह ताला तुम पर रहम फरमाए। एक और बात अल्लाह ताला ने बताया कि झगड़ा क्यों होता है, मुसलमान झगड़ते क्यों, कई को झगड़ते क्यों बोल सकते, हमारे बीच में झगड़े कई को होते, कितने की बात है, एक दो बात है तो बताएं, यहाँ बहुत सारे बातें हमारे पास। चलिए देखते हैं कुरान क्या कहता है। कुरान कहता है जो सोशल लाइफ जो होती है, इज्तिमाई ज़िंदगी जिसे कहते हैं, उसमें थोड़े अब बातें ऐसी होती हैं जिसकी वजह से हमारे ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं। जैसे अल्लाह ने कहा, या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला यस्खर क़ौमुन मिन क़ौमिन असा अन यकूनू खैरन मिनहुम, ऐ ईमान वालों, ला यस्खर क़ौम मिन क़ौमिन असा अन यकूनू, ये कुंबा ये कबीला दूसरे कुंबे कबीले वाले का मजाक न करे, उससे भी दुश्मनी पनपती है, झगड़े बढ़ते, हमारा कबीला ऐसा, हमारा ख़ानदान ऐसा, तुम्हारा ख़ानदान वैसा, ऐसे तो भी नहीं बोलना। वला निसा उम्मिन निसा, ना औरतें एक दूसरे के बारे में बोलें कि हमें औरतें ऐसा, तुम्हें औरतें वैसे, ऐसा भी नहीं बोलें। असा अन यकुन्ना खैरम मिनहुन,
हो सकता है कि जिस औरत का आप मजाक उड़ा रहे हैं अल्लाह के पास वो अल्लाह की बड़ी नेक बंदी हो जिसका मजाक आप उड़ा रहे हैं। अल्लाह से डरो। वला तलमिजु अनफुसकुम, और साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं ना अपने लोगों पर आयब लगाओ। बहुत सारे लोग बोलते हैं यानी वो औरत गिड्डी है, वो औरत काली है, वो औरत कैसी की है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बीवी ने दूसरी बीवी को कहा सफ़िया बिन्त हुय्यब ने अख्तब को कि सफ़िया गिड्डी हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि कुल्ति करीमा थी, तुमने ऐसी बात कही, इस बात को अगर समंदर में मिलाया जाए तो समंदर का पानी गदला हो जाए। उन्होंने कुछ बोला नहीं था, क्या बोला था, तुम्हें गिड्डे ही बोले। आज हमें क्या क्या की बोलते हैं वो डिक्शनरी में मिलेंगे नहीं, उतने बातें बोलते नहीं, ऐसे ऐसे बातें बोलते हैं ताज्जुब हो जाता, अरे ऐसा भी बोल सकते क्या बोलते। उन्होंने खाली गिड्डे ही बोले। तो ज़बान से लफ्ज़ निकालने से पहले सोचें कि आप क्या बोलें। उसके बाद एक और बात, वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब, अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि एक दूसरे को बुरे नाम के साथ ना पुकारो। एक नाम होता जो अकीक़े के वक्त हमारे अम्मा बाबा रखते, हमारे महल्ले वाले क्या करते, वो नाम छोड़ो आपको यूँ एक नाम बना लेते, वो शेख ये शेख, अरे बा मेरा नाम अब्दुल वाहिद, क्या करना मेरा नाम अब्दुल वाहिद ही बुलाना, मेरे अब्बा का नाम अब्दुल हफीज़। अकीक़े के वक्त जानवर ज़बा कर को दावत देखो हमारे अब्बा रखे सो नाम अब्दुल वाहिद बुलाना छोड़ को, क्या क्या की आइडेंटिफिकेशन लगा दे, ऐसा वो टोपी पहनना, उनकी दाढ़ी ऐसी रहती ना ऐसा, सुभान अल्लाह। जब कौम के एक जिनको हम एक एजाज़ समझते हैं कि जब हमारा ये हाल है तो कौम के दूसरे आदमी का क्या हाल रहेगा, कितने इनाम रखे रहेंगे इन्हों, एक एक आदमी का एक एक नाम, एक नाम वो उनका रहता जो वो आधार कार्ड पर रहता, इन्हों एक नाम बना लेते हर नाम के साथ एक नाम। अल्लाह वोच नको बोलो बोलता, क्या बोलता, वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब, जो नाम उनके माँ बाप रखे हैं वो नाम लेको पुकारो। अच्छा वैसा बोले तो पहचान, वैसा पहचानते नहीं होते, हाँ कैसा पहचानने के वास्ते क्या तुम एक लगाना, कैसा मैं आपको एक मिसाल बोलता हूँ। मदीने में एक ज़माने में आबादिल अरबा चार अब्दुल्ला थे, अब्दुल्ला बिन मसरूद, अब्दुल्ला बिन उमर, अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, कई लोग थे अब्दुल्ला, सबका नाम अब्दुल्ला। तो पहचानने के वास्ते क्या बोलना, हमेशा नाम पहचानने के वास्ते अब्बा के नाम के साथ पुकारना, तभी नाम पहचानने में आएगा। हमारे पास वो सिस्टम ही नहीं, अब्बा को याद ही करते हैं, वो मरते ना वो खबर में डालते ना उत्तर, उनके हाथ से दुआएं मगफिरत करते नहीं करते अल्लाह बेहतर जानता है। कभी भी बच्चे के नाम के साथ उसकी वलदियत को हमेशा क्या करना, जिक्र करना, अब्दुल वाहिद अब्दुल हफीज़ इनके अब्बा, तभी आप कंफ्यूज नहीं होंगे। आपको एक दूसरा नाम लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जो कुरान के हुक्म के ख़िलाफ़। आप एक निकनेम लगाते हैं, गलत नाम लगाते हैं, हाँ उसके बिजनेस को जोड़ कर नाम उन्होंने वो करते ना, उन्होंने सेमिया बेचते ना, उन्होंने चीले बेचते ना, उन्होंने हाँ वो मैकेनिक उसके उसके हाँ पंचर लगाते ना, उन्होंने सुभान अल्लाह इसकी क्या ज़रूरत है। आप सीधा साधा बच्चे का नाम उसके बाप के नाम के साथ आप क्या करें, जोड़ें। यही चीज़ अल्लाह ने कहा वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब बिक्सल इस्मुल फुसूक़ु बादल ईमान वमन लम यतुब फ़ौलाइका हुमुद दालिमून। और सबसे बदतरीन नाम है कि हम किसी को फासिख कहें। तो बहुत सारे लोग हैं उन्होंने जेब में जन्नत जहन्नम लेकर फिरते रहते, जिसे चाहे जन्नत को भेज डालते, जिसे चाहे जहन्नम को भेज डालते, उन्हें एक नंबर का फासिख रहे, उन्हें मरते ही जहन्नम, इनके जेब में चलती जहन्नम। ऐसा क्या जन्नत और जहन्नम किसकी, अल्लाह की, अल्लाह की मर्ज़ी है, अल्लाह किसको जन्नत में डाले किसको जहन्नम में डाले। आप कौन होते हैं जन्नत और जहन्नम बांटने वाले, जिसे चाहे फासिख बोल दिए, जिसे चाहे काफिर बोल दिए, अरे उन्हें मरना नंबर रहे, हाँ इसकी इजाज़त इसको हमको नहीं है। और अल्लाह ताला कहते हैं या अय्युहल्लज़ीन आमनू इज्तनिबू कसीरन मिनद्दन, फिर अल्लाह ताला ने कहा कि ईमान वालो गुमान करने से बचो। गुमान बोले तो डाउटा, खाली पीली लोगों को डाउटा आते हैं लोगों की तालुब से,
हाँ सामने वाला क्या कमाता रहा मैंने, इतना अच्छा खाता ना, तुझे पेट में कहीं को दुखता, दुआ कर तू भी मेहनत कर, उन्हें क्या कमाता तुझे कहीं को फिक्र, खाम खा लोगों पर डो कमाई के लिहाज से, उसकी सलाह नेकी के ताल्लुक से, अल्लाह बोलता वो नको करो। ऐसा गुमान, गुमान कहते हैं एक्चुअल बुरा गुमान, खास बुरा गुमान। जैसे एक आदमी गए, उन्होंने सलाम करे, मैं जवाब नहीं दिया, या कोई आदमी जवाब नहीं दिया, अभी ने सोच डालता क्या मस्ती आ गई, देखें वो सलाम करे जवाब ही दी, अरे उन्होंने ज़रा बोड़े रहेंगे, तेरा सलाम सुने नहीं रहेंगे, हाँ एक्सक्यूज़ करो 70 times, कितने बार एक्सक्यूज़ करना 70 times, पहली बार ही चलो फतवा दे आलो, नहीं उन्होंने मस्ती आ गई, सलाम करो तो जवाब ही दिए नहीं, अरे उन्होंने सुने नहीं रहेंगे, उन्होंने जवाब दिए रहेंगे, तू नहीं सुने आ रहेंगा, उन्होंने कौन से की ख्याल में जाने को रहेंगे, किराया देना, करंट का बिल भरना, कहाँ से लाना, कितने टेंशन आए लोगों, क्या तेरे सर सलाम का जवाब ही देना है। तो आदमी क्या करे, एक आदमी से जब कोई गलती होती है तो 70 मरतबा उसे क्या करें, अच्छा सोचे 70 मरतबा क्या करें, आज कितनी बार सोचते हैं, तो अल्लाह ताला का कि वला वला तजस्सु इन बाज़न, इसलिए कि बाज़ गुमान गुना होते हैं, और उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा वला तजस्सु, जासूसी ना करो किसी की, क्या नहीं करो, हाँ एक आदमी को तुम्हें अच्छा मदद करने क्या भी कर सकते हैं, बाजू पड़ोसी है परेशान रहेगा, खाना पानी है नहीं है मालूम नहीं, उसकी हालत जानना चाहते हैं, अच्छी नीयत से करना चाहते हैं करो, चुपके खामखा टोह में लगना, उन्होंने क्या करते हैं, कहाँ जाते हैं, क्या कर, इसकी सब ना इजाज़त नहीं। वला तजस्सु वला यगतब बादुकुम बादा, और एक दूसरे की गीबत न करें, गीबत बोले तो बैक बाइट, क्या हाँ जैसे लोग रहते हैं जरा हमारे हमारे महल्ले में, जरा लोग आए उनके बारे में पूछना कर तो मंजे पूछो मैं बोलता पूरी हिस्ट्री ने, अरे ऐसा नहीं, वला यगतब बादुकुम बादा, एक दूसरे की गीबत ना करें, उसकी पीठ पीछे गीबत, उसके सामने तुम्हें नहीं बोल सकते, हाँ इन्होंने पूरा स्टोरी बना को बोल रहे हैं। अल्लाह ताला बोलते हैं अयुहिब्बु अहदुकुम मन याकुल लहम अखीही मैतन फकरिहतुमु, क्या तुम चाहते हो कि तुम्हारे मुर्दार भाई का गोश्त खाओ, ये उससे बुरा है, किसी की गीबत करना, उसकी पीठ पीछे उसकी बुराई बयान करना, ये उससे बुरा है कि तुम ऐसा करो। वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह तव्वाबुर रहीम, अल्लाह ताला से डरो, बेशक अल्लाह ताला तौबा करने वाला रहम करने वाला है। उसके बाद अल्लाह ताला ने बतलाया ये जो हमने ख़ानदान बनाए, ये दकनी हैं, ये दूसरे ख़ानदान हैं, पठान हैं, शेख हैं, ये जो हमने कुंबे कबीले बनाए हैं, ये कुरैशी हैं, ये नॉन कुरैशी, सब ख़ानदान अल्लाह ने क्यों बनाए, तो कहा लितआरफू, ताकि तुम एक दूसरे को पहचान सको, इसके अलावा अल्लाह के पास कोई मकसद नहीं। और फिर अल्लाह ताला ने कहा इन अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, अल्लाह के पास सबसे ज़्यादा इज्जत वाला वो आदमी है जो मुत्तकी, तुम्हारे अंदर जितना तकवा है तुम अल्लाह ताला के पास उतने महबूब हो, अल्लाह ताला ने एक बात मेयार बता दिया। उसके बाद हमारे साथ सूरतु खाफ है, ये बहुत अहम सूरत है, मतलब हम लोग ज़रा पीछे चल रहे हैं तो मैंने सोचा कि कुछ आपको ये सूरत बता दें। सूरतु खाफ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरतु खाफ फजर की नमाज़ में पढ़ते थे, ईद की नमाज़ में पढ़ते थे, ईदुल फितर में, ईदुल अज़हा में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरतु खाफ और सूरत क़म्र की तिलावत करते थे। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने एक बात बताई وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ, हमने इंसान को पैदा किया, हम इंसान के दिल में जो वसवसे पैदा होते हैं उसे हम जानते हैं, तुम्हारे दिल में ख्याल आते नहीं, मेरे दिल में क्या क्या ख्याल आते हैं किसे कौन जानते हैं, अल्लाह ताला जानते हैं। وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ, हम उसके शहरक से ज़्यादा करीब हैं, ये जो जान का जो रग है नहीं, इससे भी ज़्यादा अल्लाह हमसे करीब है। अल्लाह कहाँ है, सातों आसमान पर, अर्श पर है, कहीं आपके दिल में ये ख्याल ना आए
कि इतने ऊपर अल्लाह ही ना, मैं क्या करे तो कि अल्लाह को मालूम नहीं होगा ना, तो अल्लाह उसे डाउट को क्लियर कर रहा है। वैसा समझो ना को मेरे बंदे, मैं तुम्हारे शहरक से ज़्यादा करीब है। अंधेरी रात में काले पत्थर पर काली चूटी अगर चलती है तो मैं उसके चलने को देखता हूँ, उसकी आवाज़ को सुनता हूँ। अल्लाह हमें करते सुबह भी नहीं देखते रहेंगे, हमारे दिल का हार्ट बीट ही चल रहा जानते मिलते हाँ। अल्लाह हमारा सारा सिस्टम अल्लाह ताला ने हमको पैदा किया है। आप मोबाइल यूज़ करते हैं, मोबाइल के किधर से क्या घुमाना आपको मालूम है? अल्लाह जिसने हमको पैदा किया, अल्लाह ताला को हमारे बारे में सब मालूम है। إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد। अल्लाह ताला कहते हैं ما يلفظ من قول, तुम्हारे ज़बान से जो भी निकलता है फरिश्ता उसे ऐसा उचकले को क्या करता, नोट कर लेता। इसके वास्ते क्या चीज़ भी ज़बान से निकालने से पहले हज़ार बार सोचो, ये सब रिकॉर्ड हो जाता मेरे इसमें, निकालना कि नहीं निकालना कि? सोच सोच को निकाल, क्या भी हूँ निकाल डाले अल्लाह ताला वो सब क्या करेगा, तुम्हारे रिकॉर्ड में आ जाएगा। अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं मा यल्फिज़ु मिन कौल, वो कोई भी बात बोलता है मगर उसके पास एक निगरान तैयार रहता है कि उस बात को फौरन उचक ले, उसके रिकॉर्ड में क्या करें, लिख ले। अल्लाह तबारक व ताला ने आखिर में एक बात कही وَنُفِخَ فِي الصُّورِ ذَلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ, जब सूर फूंका जाएगा वो वईद यानी आखिरत का वो दिन होगा, वादे का दिन होगा। وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ, हर आदमी आएगा, उसे हांक कर लाने वाला आएगा और गवाही देने वाला भी आएगा। अल्लाह को हैंडओवर करते सब फरिश्ते, अल्लाह ले लो आएगा इसे, दुनिया में क्या क्या ही करने को था, अब अल्लाह को क्या करते हैं, फरिश्ते हैंडओवर कर डालते हैं, हमारा विटनेस भी सुन। तो अल्लाह ताला कहते हैं लक़द कुन्ता फ़ी गफला, आए मेरे बंदे तू गफलत में था रे। सही भी हमें गफलत में नहीं, हमें गफला मुझे लगता है कि हम गफलत में, हम लोग गफलत में हैं। अल्लाह ताला इस गफलत से हमको निकाल दे, गफलत के दबीस पर्दे हमारे सीनों पे पड़े हुए हैं, अल्लाह ताला हमें गफलत की नींद से जगा दे। लक़द कुन्ता फ़ी गफला मिन हाज़ा फ़कशफ़ना अनका ग़िताक, हमने आज पर्दा तेरे ऊपर से हटा दिया, अब तुम्हें सब देख ले कहीं, वो जहन्नम में जल ले कहीं लोग, उधर चीखा सुनाई देती हाँ, उधर अजाब बोले को है, अब सब दिखता, अब हमें बोले तो तुम ना कैसा दिखता, क्या कि बोलते हैं। जो लोग यकीन करते हैं यकीन कर लेते हैं, जिन लोग यकीन नहीं आता उन लोग क्या बोलते हैं, तुम्हें बोलो हमें सुनते हैं। लेकिन अल्लाह ताला लक़द कुन्ता फ़ी गफला, तुम गफलत में थे, फ़कशफ़ना अनका ग़िताक, हमने तो क्या है तुझसे तेरा पर्दा हमने दूर कर दिया। فبصرك اليوم حديد, आज तेरी निगाह बड़ी तेज़ है, आज तू देख रहा है। अल्लाह ताला कहेंगे अल्किया फी जहन्नम, हर नाशुकरे ज़बरदस्त नाशुकरे विनाद रखने वाले को जहन्नम में डाल दो, ये जहन्नम का फ़ैसला होगा। तो अल्लाह तबारक ताला ने ये सूरे ख़ाफ़ उस इसकी आखिरी चीज़ थी, उस पारे की आखिरी, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने एक दो सूरतें और हमारे साथ हैं, इसको हम सुन लेते हैं, जिसमें वो कहते हैं मुख्तसर सूरतें, ज़्यादा टाइम आपका नहीं लगेगा। एक तो सूरतुद्दारियात है, सूरतुद्दारियात, सूरतुद्दारियात अल्लाह तआला ने इस सूरत में भी एक बड़ी अच्छी ये ज़िक्र किया है। ख़ासकर मैंने इस सूरत को इसलिए मैं सोचा कि आज की रात आपके सामने बयान कर दूँ, इसमें मेरे रब ने बहुत ही अच्छी बात बताई। देखिए सिर्फ आयत का तर्जुमा मैं करता हूँ, मैं अपनी बात कुछ नहीं बोलूँगा, सिर्फ आयत का तर्जुमा करूँगा। इन्नल मुत्तकीन फ़ी जन्नतिन व उयून, मुत्तकी लोग जन्नत के बागीचों और चश्मों में होंगे।
آخذين ما آتاهم ربهم, उनको रब जो जो उनको देगा वो रिसीव करेंगे। अल्लाह क्या क्या की देता, मेवे देता, ये देता, वो देता, वो लो ले लेने। इन्नहुम कानू क़ब्ल ذلك محسنين, वो दुनिया में नेकी करने वाले थे। नंबर एक फर्स्ट क्वालिटी क्या बताया, वो दुनिया में क्या करते थे, नेकी करते थे। كانوا قليلا من الليل ما يهجعون, वो रात के बहुत कम हिस्से में सोते थे। तो मालूम यह हुआ कि अल्लाह सारी रात सोने नहीं बनाया। हमें भी रात को क्या करते हैं, हमारी रात को हमें डिवाइड करें तो हमारा आधी रात रोड पर जग, हाँ ये फारूक होटल से ले को वो क्या कहीं का मार्केट, वो वहाँ से ले को सारी रातें फोरकने में जग, हाँ। तो अल्लाह ताला बोलता कि नहीं, हम ये जो नेक लोग हैं ये लोग रात में बहुत कम सोते हैं, बहुत कम सोए तो क्या करने को रहते हैं, इबादत करते सो, बाकी हिस्सा क्या करते हैं, इबादत करते। कानू क़लीलन मिन अल्लैल मा यहजऊन, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बोलते थे उम्मुल्मोमिनीन आयशा से, आयशा ज़रा मुझे छोड़ डालो, मैं अल्लाह की इबादत में खड़े हो जाता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत करते खड़े। तो फर्स्ट क्वालिटी बताया कि ये लोग कानू क़लीलन मिन अल्लैल मा यहजऊन, रात को ये बहुत कम सोते थे। बहुत कम सोते थे का मतलब क्या, ज़्यादा इबादत करते थे। वबिल असहारिहुम यस्तगफिरून, देखें यही मैं बताना चाहता था आपको, वबिल असहारिहुम यस्तगफिरून। अल्लाह अल्लाह, नौजवान बच्चे छोटे बच्चे गौर से सुने रब आपसे क्या कहता है। वबिल असहारिहुम यस्तगफिरून, रात के आखिरी टाइम में अल्लाह से बख्शिश मांगते थे। रात का आखिरी टाइम बोले तो कब शुरू होता है हमारा, दो तीन सहर से, सहरी से एक घंटा दो घंटा पहले, ये सोने का टाइम है। सहरी से एक घंटा दो घंटे पहले इस्तिग़फ़ार का टाइम, अल्लाह माफ़ करने का टाइम। कुरान बोलता वबिल असहारिहुम यस्तगफिरून, सहर के वक्त, सहर का वक्त सहरी से पहले एक घंटा दो घंटे, अभी हमारा ये ख़त्म हो जाएगा तो आप नमाज पढ़ें, दुआ करते रहें, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करते रहें। अल्लाह अल्लाह, आइंदा रमज़ान की ताख़रात मिलेगी नहीं मिलेगी ये तो मैं नहीं बोल सकता। आइंदा रमज़ान में हम रहेंगे तो फिर लॉकडाउन का ज़माना हो, ऐसा भी हो सकता है, या ताख़रात हो और हम ना हो, ऐसा भी हो सकता है, दोनों भी पॉसिबल है। तो कहते हैं वबिल असहारिहुम यस्तगफिरून, सहर का वक्त टाइम वेस्ट करने का नहीं, मोबाइल में, बाता में, गीबतों में, सहर के टाइम का एक एक मिनट बहुत वैल्यूबल है, बहुत वैल्यूबल। तो आगे अल्लाह ने कहा वफ़ी अमवालिहिम हक़्क़ुल लिस्साइल वल महरूम, उनके मालों में हक है मांगने वाले का ना मांगने वाले का। वो कुछ लोग होते मांग नहीं सकते आपसे, कुछ लोग मांग कर आपसे पैसा ले लेते, कुछ लोग मांगते नहीं, शर्माते, वैसे लोगों को ढूंढ ढूंढ कर देना ये आपका हक है, आपका हक है कि उनको ले जाकर आप दें, अल्लाह ताला ने कहा। उसके बाद अल्लाह ताला ने इस सूरत में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के फ़रिश्तों का जिक्र किया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मेहमानों का जिक्र किया। फ़रिश्ते इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए, फ़रिश्ते कभी असली रूप में आते हैं, कभी आदमी के रूप में आते हैं। तो आपको मालूम है मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक फ़रिश्ता आया था, नहीं मूसा अलैहिस्सलाम है, एक फ़रिश्ता आया, आपको बोला मूसा तुम्हारा टाइम हो गया आ जाओ। तो मूसा अलैहिस्सलाम क्या बोले, अच्छा ऐसा क्या, तो एक मार फरिश्ते को मारा तो उसका आँख ही क्या हो गया, निकल गया। तो फरिश्ता फिर अल्लाह के पास गया, बोला अल्लाह आप मुझे ऐसे आदमी के पास भेजे जो मरना नहीं चाहते हैं, देखिए मेरी हालत क्या हुई। तो अल्लाह ताला ने उस फरिश्ते की आँख बराबर कर दी। उसके बाद बोला अच्छा आप जाओ मूसा अलैहिस्सलाम के पास, फिर उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए, आपको फिर बोले बोले तो मूसा अलैहिस्सलाम बोले अच्छा, तो फरिश्ते ने कहा कि मूसा
अगर आप दुनिया में और ज़िंदा रहना चाहते हैं तो ऐसा कीजिए कि गाय के चमड़े पर हाथ रखिए, जितने बाल आपके हथेली के नीचे आएंगे उतने साल आपकी लाइफ एक्सटेंशन कर दी जाएगी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है, उसके बाद क्या होगा, मैं ऐसा रखता हूँ हाथ, हाँ उसके बाद क्या होगा, उसके बाद फिर मरना है, मैं आऊँगा, मलकुल मौत हूँ, मौत का फरिश्ता हूँ, फिर आपको ले जाऊँगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तब भी मरना, अब भी मरना, तो ऐसा करो अभी क्या करो, लेकर चले जाओ। तो अब कुछ लोगों की समझ में बात नहीं आई, हदीस सही, कुछ लोगों की अक्ल में बात है, कैसा मूसा अलैहिस्सलाम फरिश्ते को मार डाले, फरिश्ते इतने ताकत वाले रहते, हाँ लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती कुछ फरिश्ते उठा लेकर चले गए, मूसा अलैहिस्सलाम मारे तो कैसा हंकी निकल गई, समझ में नहीं आया। इसमें कई बातें समझने की, आप लोग समझेंगे, हाँ ओके समझना चाहते हैं। पहला तो ये कि वो फरिश्ता आम इंसान के रूप में आया, फरिश्ते के रूप में नहीं आया। और मौत का जब वक्त आता है तो अंबिया का कंसेंट लिया जाता है, अल्लाह ताला आपको बुला रहा है, आप आना चाहते नहीं आना चाहते, लेकिन वो फरिश्ता जैसे आया क्या बोला, आओ तुम्हारा टाइम हो गया, कौन राज़ी होगा आपको, या कि शेख साहब मैं आपको कह तो मैं क्या, अच्छा आ जाओ भाई बोलूँगा। तो जो काम हर कोई आदमी करता है वही काम अल्लाह के नबी मूसा अलैहिस्सलाम ने भी किया। उसके बाद जब वो फरिश्ता दोबारा आया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे कोई तआरुज़ नहीं किया, उनको मालूम हो गया कि ये अल्लाह का फरिश्ता है, मेरी मौत के लिए आया है। उलमा ने बड़ी बड़ी शरहें लिखी हैं उसके बारे में। यहाँ भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास भी जो इस आयत में फरिश्ते आए आम शक्ल में आए, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं इذ دخلوا عليه فقالوا سلاما, फरिश्ते आपको सलाम करे, इब्राहिम सलाम, इब्राहिम सलाम सलाम का जवाब दिए, देखो बोले قوم منكرون, मैं पहचानता नहीं ना तुम लोगों को, قوم منكرون तुम लोग कौन है मुझे पहचानता नहीं। उत्तज बोल को क्या करे, فراغ الى اهلي, सीधा अपने घर में अंदर गए, فجاء بعجل سمين, मोटा ताज़ा बछड़ा, बछड़ा बोले तो बछड़ा किसे बोलते हैं, बकरा, बकरा काय का, हाँ कौन भी नहीं बोले तो मैं तुम्हें पूछा, अगर ये लोग बोल डालते तो तुम पूछता नहीं जा, अब बछड़ा को समझ में आया। अच्छा तो कहते हैं कि मोटा ताज़ा बछड़ा फ्राई कर को लाए, क्या मेहमान कौन की मालूम नहीं, खाली सलाम करे जवाब दिए फौरन अंदर चले गए, जाको पूछे नहीं क्या चीज़ जरा लोग आए तुम्हारी तरफ की कि मेरे तरफ की, अंदर से जाको क्या पूछे नहीं, मेहमान आए मेहमान की क्या करना, पहले इज्जत करना, मैं जानता नहीं जानता हमारे मेहमान तुम्हारे वो बात का हिस्सा, मेहमान आए हैं पहले मेहमान की क्या करना, मेहमान नवाजी करना, फौरन वो बछड़ा पूरा क्या करे फ्राई कर को ला को रख दर खरीब करे, मेहमान बैठे वो मेहमान खाते नहीं, तो खाते नहीं हैं तो इनको डर शुरू हो गया, आने वाला नहीं खाया तो ज़रा डरना पड़ता, क्या भाई नहीं दूसरे नियत से क्या तो आया क्या हमारा ये खाता नहीं है। तो कहते हैं जब वो नहीं खाए तो उनके दिल में थोड़ा क्या हुआ, जैसे कुरान कहता है فَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً, ज़र्रा उनको डर शुरू हुआ, قَالُوا لَا تَخَفْ, फरिश्ते क्या बोले, इब्राहिम अलैहिस्सलाम हमको लगता है कि आप थोड़ा डर रहे हैं, डरिए मत, हम आपको बच्चे की खुशखबरी देने के वास्ते आए, क्या सुनाने आए हमें, बच्चे की खुशखबरी देने के लिए आए, وَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ فَأَقْبَلَتِ امْرَأَتُهُ فِي صَرَّةٍ فَصَكَّتْ وَجْهَهَا, उनकी बीवी जो थे माश खड़को थे दरवाजे के अंदर, उन्होंने सीना ऐसा मारते नहीं, उन्होंने क्या है चीखते हुए उन्होंने क्या करें आए चेहरा पीट लिया ऐसा मार ले, बोले मैं देखे तो बूढ़ी औरत उसके ऊपर मैं बांझ, कौन उनकी बीवी, ये फरिश्ते क्या कि बच्चा होता बोल को खुशखबरी देता, ऐसा कैसा होगा, उनकी बीवी बोल ली। तो उन्होंने कहा फरिश्ते जो आए बोला तुम्हारा रब बोला सो बात ये तुम्हें अम्मा बनने जाते ही नहीं ना, मैं कैसा मैं बुढ़ी हो गई ना मैं बांझ ना मैं कैसा अम्मा बनूंगी,
लेकिन बोलने वाला कौन? अल्लाह। यकीनन वही कमाल और हिकमत वाला है। अल्लाह ताला ने उनको क्या किया? औलाद दिया। औलाद की नेमत अल्लाह ताला ने उनको अता फरमाया। तो यही बातें इसमें बताई गई हैं। और उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला ने हमारी ज़िंदगी का मकसद बताया है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। ये आयत बहुत ही जगह पेश की जाती है। कभी हम लोग सोचते हैं कि अल्लाह हमने कई को पैदा कराया, हाँ एक सवाल होता है, अल्लाह हमने कई को पैदा कराया, इतना बड़ा संसार, इतनी बड़ी दुनिया, इस दुनिया में दुख सुख मौत पैदाइश गम रोना खुश होना, हाँ किसी का गरीब होना, किसी का मालदार होना, किसी का मारा जाना, किसी का मरना, किसी का, ये सारे जो होते रहते हैं, ऐसा क्यों होता है? तो अल्लाह ताला ने इसका एक ही सबब बयान कर दिया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा, हमने जिनों और इंसानों को सिर्फ़ अल्लाह की इबादत के लिए पैदा किया है। हमारी ज़िंदगी का मकसद खाना खिलाना इंजॉय करना नहीं है, क्या है? इबादत है। इसीलिए इबादत बोले तो एक सवाल पैदा होता, सब लोग इबादत ही ना कर ले कहीं, सूफियाँ हैं वो लोग भी इबादत ही कर ले कहीं, बरेलियाँ हैं वो लोग भी इबादत ही कर ले कहीं, हमें भी इबादत ही कर ले कहीं। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया, इल्ला लियअबुदून का मतलब है इल्ला लियुहिदून, तौहीद के साथ अल्लाह की इबादत करो। इबादतें तो बहुत हैं लेकिन इसमें नाच गाने हैं, झूमना है और अजीब अजीब चीज़ें हैं। अल्लाह ताला को जो इबादत पसंद है वो तौहीद के साथ पसंद है। इंशाअल्लाह इसी पर बस करते हैं और हम आपको अब ज़िक्र अस्कार के नवाफिल के साथ हम लोग छोड़ देते हैं। ये सहर का वक्त है, अल्लाह को खुश करने की कोशिश कीजिए। इंशाअल्लाह 3 बजे वित्र की नमाज होगी और मेरी गुजारिश है कि मस्जिद को आबाद रखें, मस्जिद को ऐसी आबाद रखें, हमारे घर आबाद रहेंगे, हमारे घरों पर अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें नाज़िल होंगी। अल्लाह तबारक व ताला जितने हम लोग शबे क़द्र की तलाश में हैं, अल्लाह ताला लैलतुल क़द्र की नेमतों से हम तमाम को मालामाल फरमाएँ। अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवुन तुहिब्बुल अफ्वा फ़ाफ़ु अन्ना। ज़्यादा से ज़्यादा इस दुआ को पढ़ें। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि अगर मैं शबे क़द्र को पालूँ तो कौन सी दुआ पढ़ूँ? अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव, ऐ अल्लाह तू मुआफ़ करने वाला है, तुहिब्बुल अफ्वा, माफ़ करने को पसंद करता है। या अल्लाह हम सब की बख्शिश फरमा दे, हम सब को माफ़ फरमा दे। इस दुआ को बार बार पढ़ें। हमारी ज़िंदगी के जितने गुनाह हमने किए हैं, जितने ख़ताएँ किए हैं, लग्जशें की हैं, उसे याद करें। अल्लाह ताला से कहें, या अल्लाह इतनी गलतियाँ मेरी हैं, मुझे माफ़ कर दे, साफ़ कर दे, जहन्नम से मेरे गर्दन को आज़ाद कर दे। या अल्लाह जितने बंदे बैठे हैं, जितनी बंदियाँ हमारे साथ हैं, या अल्लाह सब की दुआओं को शर्फ़ कबूलियत बख्श। या अल्लाह सब को तेरे ख़जाने से अता फरमा। या अल्लाह सब को बेनियाज कर दे। या अल्लाह सब जो लोग बीमार हैं, या अल्लाह उन्हें शिफाया भी अता फरमा, शिफाए कुल्ली अता फरमा, शिफाए आजिला अता फरमा। या अल्लाह हम तमाम के मरहूमीन की मगफिरत फरमा। या अल्लाह उनके ख़बरों को नूर से भर दे। या अल्लाह हमारी मजलिस में जो खरसदार हैं, जो परेशान हैं, या अल्लाह जो फ़कीर और मजबूर हैं, या अल्लाह उनके कर्ज की अदायगी का ज़रिया फरमा दे, उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे। या अल्लाह जो लावलद हैं उन्हीं औलाद की नेमतों से मालामाल फरमा। या अल्लाह जो बाप अपने बच्चों की जफा से और नाफरमबरदारी से और परेशान है, या अल्लाह उन बच्चों को उन माँ बाप का फरमाबरदार बना दे। या अल्लाह हमारी औरतों को इस्मत इफ़त की दौलत अता फरमा। या अल्लाह जो बच्चियाँ जवान हो चुकी हैं उनके लिए अच्छे रिश्ते अता फरमा, बच्चों के लिए नेक रिश्ते अता फरमा। या अल्लाह हम सब की दुआओं को शर्फ़ कबूलियत बख्श। या अल्लाह हम सब की दुआओं को कबूल फरमा। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। इन्ना
اللَّهُ مَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.